हेलो व्हाट्सअप गाइस, मेरा नाम है अंकित और आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि माइनक्राफ्ट में रॉकेट लॉन्चर कैसे बनाएं। ये वीडियो आपको बहुत जगह मिल जाएगी पर हिंदी में कहीं नहीं मिलेगी। आप लोग देख सकते हैं यहाँ रॉकेट मैं उड़ा रहा हूँ और ये देखिए। चलिए स्टार्ट करते हैं इंट्रो के साथ। बाय। रॉकेट लॉन्चर बनाने के लिए हमें एक प्लेन जगह की ज़रूरत होगी, जैसे कि ये। इस ऐसे प्लेन जगह पे आप रॉकेट लॉन्चर आराम से बना सकते हैं। मैं जैसे जैसे स्टेप्स को बताते जा रहा हूँ, आप इसे फॉलो करिए, आपका रॉकेट लॉन्चर अवश्य बनेगा। ये बनाने के लिए आपको 2x2 का एक गड्ढा खोद लेना है, मतलब एक स्क्वायर खोद लेना है। उसके बाद इसके कॉर्नर के 3 साइड्स को काट के कॉर्नर के 3 साइड पे एक गड्ढा कर लेना है। उसके बाद स्टोर में जाके, मतलब इन्वेंट्री में जाके आपको येलो कंक्रीट ले लेना है। ये अच्छा एकदम शाइनी ब्लॉक होता है, इसलिए येलो कंक्रीट लेके इसको पूरा बिछा देना है। उसके बाद बीच में जो जगह बचे है वहाँ पे ग्लूस्टोन लगा के आपको भर देना है, जो कि ये दिखने में डेकोरेटिव लगे इसलिए। उसके बाद फिर से आपको इन्वेंटरी में जाना है और वहाँ से आपको डिस्पेंसर ले लेना है। डिस्पेंसर 3x3 में लगाते जाएंगे 9 ब्लॉक्स पे, मतलब 3 इन अ रो लगाएंगे। उसके बाद आपको फिर से इन्वेंट्री में जाना है और वहाँ से आपको ऑब्जर्वर ले लेना है। ऑब्जर्वर आपको इन्वेंट्री से रेडस्टोन लेने के बाद उसको आपको सिर्फ दबा के बीच वाले पे दे। उसके बाद आपको जिस तरफ कर सकते हैं। इसके बाद आपको सभी डिस्पेंसर के अंदर रॉकेट भरते जाओ। रॉकेट जब तक ना भर जाए भरते जाओ। और जब आप इसको ऑन करेंगे तब आप देख सकते हैं कि यहाँ से रॉकेट अनलिमिटेड रॉकेट निकल रहे हैं। अभी डे का समय है इसलिए आपको ध्यान से नहीं दिख रहा होगा, इसलिए इसको रात में ट्राई करके देखेंगे। चलिए मिडनाइट कर देते हैं और अब ट्राई करके देखते हैं। ओह वाह, क्या ऑसम लग रहा है। ऐसे ही आप अपना रॉकेट लॉन्चर बना सकते हैं।